क्या खींच रही है भाई ये ओ। तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। और धूप देख सकते हो कितना है, बहुत ज़्यादा धूप है। तो इसी के चलते ब्लॉग वगैरह बना नहीं पा रहा था। और गर्मी मतलब इतना है, राइड वाइड पे भी नहीं जा सकते। शाम को एकदम 8 बजे के बाद निकलोगे तब थोड़ा सा आपको गर्मी महसूस नहीं होने वाला, वरना तो भाई क्या हाल हो जाता है बाइक पे चढ़ने से। कसम से आजकल बहुत गंदा सीन हो रखा है अभी हमारे इधर का। 43-44 डिग्री टेम्परेचर है अभी फ़िलहाल। और आज निकला हूँ इसलिए कि बहुत दिन से राइड वाइड हो नहीं पा रहा था और थोड़ा सा सही नहीं लग रहा था। मूड वूड भी थोड़ा सा ऑफ है आज, तो इसके चलते सोचा कि चलो इसमें फ्यूल डलवा के चलते हैं थोड़ा सा। पता नहीं कितना दूर जाने वाले हैं, पर जाने वाले हैं और बहुत ज़ोर से जाने वाले हैं। बस इधर फ्यूल डलवाना है। तो फ्यूल अप हो चुका है। और जो मैं बोल रहा था कि हाँ, ड्यूक को बहुत दिन से राइड वगैरह किया नहीं, और एक्स3 किट लगवाने के बाद से तो मतलब चलाया ही नहीं एकदम ही। ना तो ड्यूक चलाया, ना तो एक्सपल्स चलाया। बस एनएस लेके घूमता रहता हूँ थोड़ा बहुत, जो बाहर निकलना होता है बस। तो ब्लॉग वगैरह भी कर नहीं पाया था। तो आज पता नहीं अभी कितना दूर जाने वाला हूँ, पर जाने वाला हूँ बहुत दूर। क्योंकि यार एक मज़ा चाहिए, एक फील चाहिए, तो वो मिल ही नहीं रहा बहुत दिन से। कि राइड ही नहीं हो पा रहा तो फील कहाँ से मिलेगा, है ना। तो चलो चलते हैं अभी। बात ज़्यादा करेंगे नहीं। और आगे इस पे और भी मॉड्स होने वाले हैं, ऐसा नहीं कि ख़त्म हो गया। और भी मॉड्स बहुत ज़्यादा होने वाले हैं, तो बने रहो मॉड्स के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करो, देखना है तो लाइक करो वीडियो को, वीडियो पसंद आए तो शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और बाकी इधर रोड थोड़ा सा ख़राब है, उसके बाद खींचने वाले हैं और बहुत ही मतलब तगड़ा खींचने वाले हैं। तो चलते हैं, अब देखते हैं बहुत दिन बाद फोर्ट। ओए मज़ा आ रहा है भाई। एक्स3 किट के चलते विंड ब्लास्ट थोड़ा सा कम महसूस हो रहा है, पर ऐसा भी नहीं कि हाँ बहुत कम। थोड़ा सा तो फेयरिंग का मज़ा आ रहा है, मतलब जितना पहले लगता था विंड ब्लास्ट वगैरह उतना तो नहीं आ रहा है भाई। बाकी चलो देखते हैं। और बाइक पीछे से भी बहुत हल्की हो चुकी है और आगे से थोड़ा सा भारी हो चुका है। लीन करते हैं थोड़ा सा। ओए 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 मज़ा आ रहा है भाई बहुत दिनों बाद। और कसम से बहुत ही मज़ा आ रहा है, बहुत ज़्यादा। क्या भाग रही है भाई ये बाइक। भाई कसम से मज़ा आ रहा है भाई बहुत दिनों बाद। इतना धूप है, देख सकते हो बहुत ज़्यादा धूप है पूरा, पर फिर भी चलो। और मैं सोच रहा था इधर ब्रेम्बो के ड्रम, हाइड्रोलिक ब्रेक्स और क्लच लीवर लगाने का। तो आप लोग कमेंट करके बताओ कि लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। आई थिंक मेरे हिसाब से तो बहुत सही है। तो खींचते हैं अभी, चलो।
क्या भाग रही है भाई बाइक। तो थोड़ा सा दिक्कत हो गया था, इसी के चलते स्लो कर दिया था अभी। चलो कोई नहीं। रोड का हाल देखो, इससे वैसे रात को दिखेगा नहीं, कोई भी मर जाएगा। क्या खींच रही है भाई ये ओ। पाँच नंबर पूरा हिट हो गया था, और एक्चुअली में मैंने किया था। और इधर देखो हैंड ग्लास इधर से फट चुका है, और इसको भी करते हैं चेंज। तो इसको फिर से खींचते हैं। और चलो, बात ज़्यादा करके फ़ायदा है नहीं भाई, कुछ भी फ़ायदा नहीं है बात करके। खींचो बस बाइक को। देखो भाई लोग कैसे आते हैं रोड पे। चलो क्या खींच रही है ना बाइक कसम से। फील द साउंड ब्रो। क्या होगा बात करके, कुछ नहीं होने वाला। तो काम चला है इधर रोड का, देख सकते हो आप लोग। ये लोग कितना मेहनत कर रहे हैं इतने धूप में। और ये जगह बहुत बेकार है, ये वाला स्पॉट। इधर एक्सीडेंट वगैरह होता रहता है, कभी ना कभी सुनता रहता हूँ कि हाँ इधर ही हुआ है, इधर ही हुआ है, इधर ही हुआ है। और सामने ही हॉस्पिटल है, ये देख सकते हो। तो इधर ही एडमिट हो जाता है बंदे। मजाक कर रहा था पर एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होता है उधर। क्या मज़ा आ रहा है भाई क्विक शिफ्टर और ऑटो ब्लीवर के साथ, कसम से बहुत सही खींच रही है बाइक। और ये तो एक्स3 किट लगाने के बाद और भी ज़्यादा लग रहा है विंड ब्लास्ट कम, मतलब। तो इधर से फिर से खींचते हैं लास्ट बार। अब इसके बाद वीडियो कर देंगे एंड।
और इसको खींचेंगे लास्ट बस। तो चलो ओए होए एक और वो कसम से मजा आया। तो चलो वीडियो करते हैं इधर ही एंड, ज़्यादा खींचेंगे नहीं। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करो।